तुम्हारी वीडियोस बोरिंग नहीं है, उनमें बस सही साउंड इफेक्ट्स मिसिंग हैं। वेलकम टू एपिसोड 21 ऑफ क्रिएट अ किट। यूज दीज 4 साउंड इफेक्ट्स फ्रॉम एडिट्स टू गिव योर वीडियोस दैट एक्स्ट्रा इम्पैक्ट। नंबर 1, राइजर। शुरू के 1-2 सेकंड में यूज करो टू हुक योर ऑडियंस। नंबर 2, बेल ब्राइट। जब कोई की इंफॉर्मेशन ड्रॉप करनी हो, दिस वर्क्स बेस्ट। नंबर 3 एंड माय पर्सनल फेवरेट, पॉप। Perfect for giving that extra fun element to your videos. Number 4, whoosh. Best for transitions और वीडियो को एकदम स्मूथ और सिनेमैटिक फील देता है। अब ये साउंड इफेक्ट्स यूज करो और अपने वीडियोस को और भी क्रिएटिव और एंगेजिंग बनाओ। See you.